हम बाप हैं तुम्हारे, तुम बेटे हो हमारे, हमसे डरा करो। आजकल की औलादों के लिए हमसे डरा करो। ला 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 ला। कोई लड़की पसंद हो या खुसरा पसंद हो, हमसे कहा करो, चुप ना रहा करो। पहले मैंने भी ये काम किया है, हाँ मैंने भी ये काम किया है। हम बाप हैं तुम्हारे, तुम